हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ काढ़े की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। यह काढ़ा क्या बच्चों के लिए काफ़ी अच्छा रहता है और वैसे भी बारिश का मौसम है तो सब बच्चों को बारिश में भीगना काफ़ी अच्छा लगता है और हम भी चाहते हैं हमारे बच्चे एंजॉय करें, तो इसीलिए हम उन्हें एंजॉय करने दें और साथ में हम उन्हें एंटीबायोटिक के काढ़ा बना के पिलाएं, जिससे क्या बारिश में बच्चे अच्छे से स्वस्थ रह सके। तो काढ़ा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर क्या लिया है, मैंने यहाँ पर तुलसी ली है। देख सकते इस तरह से मैंने तुलसी के पत्ते लिए हैं 12 से 15। साथ में मैंने यहाँ पर लौंग लिए हैं 4 से 5 और काली मिर्ची ली है 5 मैंने यहाँ पर। साथ में मैंने यहाँ पर हल्दी पाउडर लिया है। देख सकते हैं आप, हल्दी पाउडर हमने 1/4 टीस्पून लिया है और ½ टीस्पून हम यहाँ पर अजवाइन लेंगे। और मीठा करने के लिए मैंने यहाँ पर गुड़ लिया है, जिसको मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है। गुड़ हम टेस्ट कर देख लेंगे हमारा काढ़ा कितना तीखा मीठा हमें लगे, उसके अकॉर्डिंग हम ऐड कर सकते हैं। आप चाहें तो गुड़ की जगह शहद भी ऐड कर सकते हैं और यदि बच्चे अदरक पसंद करते हैं तो आप 1 इंच अदरक का टुकड़ा भी इसमें ऐड कर सकते हैं। इस तरह से हम काढ़े को क्या इसके अंदर इस तरह से हम इसे कूट लेंगे। सारे जो हमने इंग्रेडिएंट्स लिए हैं, मैंने यहाँ पर तुलसी और साथ में अजवाइन, लौंग, काली मिर्ची, इन सभी को डाल के इसको बारीक बारीक हमें पीस लेना है, इसमें कर लेना है हमको। इस तरह से देख सकते सभी इंग्रेडिएंट्स को हमने अच्छे से कूट लिया है, तुलसी, अजवाइन, लौंग, काली मिर्च। अब हम एक गैस पर पानी गर्म रखेंगे। अब यहाँ पर मैंने गैस पर पानी गर्म रखा है। यहाँ पर मैंने 2 बॉल जितना पानी गर्म किया है और इतनी क्वांटिटी में 2 जन का काढ़ा बनकर तैयार होगा। इस तरह से हमने कूटी हुई तुलसी और बाकी इंग्रेडिएंट्स इसमें डाल दिए और हल्दी भी ऐड कर दूंगी। अब हमें इसे आधा रह जाए उतनी देर तक हमें इसे बॉईल करना है, उबालना है। ये काढ़ा ऐसा है, इसे बड़े भी आराम से पी सकते हैं। यदि आपको सर्दी हो, खांसी हो बच्चों को, तो आप ठंड के मौसम में भी इसे पी सकते हैं। अब हम इसे बॉईल होने के लिए छोड़ देंगे। देख सकते इस तरह से हमने इसे बॉईल करते रहना है। अभी हमने गुड़ इसमें ऐड नहीं किया है, जब थोड़ा सा और बॉईल हो जाएगा तब हम इसमें गुड़ ऐड करेंगे। जब हमारे काढ़े की क्वांटिटी आधी से कम होने लग जाए तब हम इसमें गुड़ ऐड कर देंगे। गुड़ आप टेस्ट कर लीजिएगा बच्चों को कितना आप मीठा देना पसंद करेंगे। और अब हमें इसे आधा होने तक बॉईल होने देना है। गैस की फ्लेम को हमें फुली रखकर बॉईल होने देना है। इस तरह से हमारा काढ़ा बनकर तैयार है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे हल्का ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। इस तरह से हमारा काढ़ा बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसे इस तरह से एक कांच के कोई भी जार या कप में इस तरह से हम एक स्ट्रेनर से इसे छान लेंगे। तो देख सकते हमने इसे छान लिया है। अब इसको हल्का सा जब ठंडा हो जाए, जब ये पीने जैसा हो जाए, तब आप इसे बच्चे को रात को सोते टाइम पिला दीजिए, तो यह काफी अच्छा असर करेगा बच्चों के लिए। तो बस जल्दी से बनाइए और अपने बच्चों को पिलाइए। इस बारिश के मौसम को एंजॉय करने दीजिए। बच्चे क्या बड़े भी इसे पी सकते हैं और इसे आप गर्मियों में नहीं पिलाएं क्योंकि ये थोड़ा सा गर्म रहता है। ठंड में आप इसे 5 दिन तक दे सकते कंटिन्यू रात को सोते टाइम, और बारिश के मौसम में आप इसे 2-3 दिन तक रात को पिलाइए। काफी अच्छा रहता है बच्चों के लिए यह। तो फ्रेंड्स, यदि रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट्स में मुझे जरूर बताइएगा आज की रेसिपी कैसी लगी। और यदि ये थोड़ा सा ज्यादा बन जाता है तो आप इस तरह से ग्लास के कंटेनर में रख के इसको फ्रिज में रख दीजिए और आप 2 दिन तक इसे काम ले सकते हैं। पर मैं यही कहूंगी कि आप इसे रोज फ्रेश बनाकर ही पीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।